तो दोस्तों वॉक्सवैगन वेंटो है, ठीक है जी, और मिक्स फायर कर रही है, बहुत ज़्यादा मिक्सिंग कर रही है, देख सकते हो पूरा इंजन काम का और नाल दी नाल नॉकिंग करती पई है, ठीक है जी। और डायग्नोस किया सिस्टम तुहानूं दिखाने आ, सिस्टम डायग्नोस किया दोस्तों, सिलेंडर 1 इंजैक्टर सर्किट, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा मिसिंग करती पई है, टक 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 टक, और इंजन पूरा वाइब्रेट करता है। सो जो भी गड्डी मिसिंग करती पई है, कोई भी इंजैक्टर खोलण तो पहला ये जिहड़ा चैक कर लेना जरूर, ठीक है। 200 किलो ओम के उपर सैट करके आप इसकी रीडिंग चैक करनी है इंजैक्टर की, और ये दोनों पिन्ना जिहड़ियां ने इंजैक्टर की 1 नंबर 2 नंबर पिन दोनों से लगा के 200 किलो ओम से सैट करके, और 199 के आस पास जी रीडिंग आनी चाहिए है। 4-5% उपर नीचे हो जाए कोई चक्कर नहीं। इंजैक्टर खोलन तो पहला ये श्योर कर लेना चारों के विचों जिहड़े भी इंजैक्टर 'च प्रॉब्लम आ रही है कि रीडिंग सेम है। अगर रीडिंग सेम है तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम है रीडिंग घट आ रही है तो 199 तो इंजैक्टर फॉल्ट ही है।